तो ये गाइस कैसे हो आप लोग, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस तो आज हम खेलने जा रहे हैं सबवे सफर। तो अभी मैंने क्रिकेट लीग खेली है। तो अभी मैंने क्रिकेट लीग खेली थी जब मैंने कराची फाइट खेली थी। तो चलो गाइस अब खेलते सबवे सफर। इसके कोई पार्ट्स नहीं आएगी, सिर्फ ये पार्ट्स रहेगी। तो चलो गाइस खेलते हैं रॉब्लॉक्स। सुन रहा है रॉब्लॉक्स, सॉरी सबवे सफर। तो ये मेरे पीछे मोटा पड़ गया है। मैदान क्या करना है, मैंने कुछ करा है। ओह जो और वर्ड का है पैसे तो मेरे पैसे छोड़ा सब नाती। मैं कोई रिकॉर्ड नहीं छोड़ सकता। अच्छा तो गाइस हम तो प्रो लेजेंड। अबे मत करना। तो मैंने पकड़ा गया लेकिन तू मेरा आइस हम कनेक्ट करेंगे मोड़ का सिलवाद मेरा तो कनेक्ट करेंगे आप। ओह मेरे को नया क्रिकेट मिला है। चलो भाई देखो करेक्टर मिल गया। कहाँ है अब कभी नहीं मैंने करके कनेक्ट करा है। तो वीडियो कहाँ है? अबे वीडियो बनना बढ़िया। कागे वीडियो चल लेट्स डांस। नो धूप से टैन हो जाएगा। चला भी जाएगा। वैसे ही कर लिया करो ऊपर से। चल थोड़ी है तो यहाँ के
मैं वो करा तो वो तो करा अगर कोई कहे अरे शी इज टू यंग टू बी तो गाइस मेरे को अभी नया फैक्टर मिला है। वो सीरियसली ले लोगे क्या आप? ये तो बहुत करते फेसबुक पे लोग इनकम नहीं कर रहे पर मोल मत। बेटा तुम्हारा एडमिट है तो गाइस यार वो नया करते हैं, देखो पता नहीं कौन है, ये डायनासोर जैसा लग रहा है। टाइम्स लेफ्ट टू ये हट जाएगा फिर 20 डेज बाद। तो 20 डेज बाद हटेगा। अभी मिला ही नहीं 20 डेज बाद मिलेगा ये। गाइस बहुत कुछ चाहिए। तो इसका हाई स्कोर पीछ करना है तो मैं इसका बहुत माहिर हो जाऊंगा। तो चलो गाइस उड़ के चले फर्नांडो। तो गाइस तो मैंने इसका भी हाई स्कोर करने ओ भाई साहब तो तेरी क्या चलो गाइस वो चैट करके क्या करने जा रहे थे? ये नीति है तुम्हारी बीवी जिसे पाने के लिए तुमने ना जाने क्या क्या नहीं किया कहाँ जा रहा है। और आज तुम इस पर हाथ डाल रहे थे कि तुम ठीक नहीं कर रहे। माफी मांगो नीति से। मैंने कहा अभी माफी मांगो नीति से। क्यों माफी मांगो? क्या किया मैंने बस इसको ये कहा था कि आज हम लोग खाना खाने बाहर नहीं जाएंगे। इसने इतनी सी और चल हट मारते हाथ बोल रहा हूँ हाथ से छूट गया। तुम्हें हमारे होने वाले नीति को अपनी तो भाई तो touch क्या I can see
और विधि शुरू कीजिए। तो बस आज के आजकल इतनी सारी चीजें चुटकी में हो जाती है ना, लेकिन इस डिजिटल दुनिया में पैसों के मामले में हमेशा वही चिक चिक। पैसा